हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो कोई आज हम बात करेंगे पोको F7 5G के बारे में। एंड गाइस, आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस, अगर आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन या फिर कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन में आपको कोई भी साउंड शो नहीं करता, साउंड सुनाई नहीं देता आपके फ़ोन में, तो आप चाहते कि यह प्रॉब्लम्स को आप ठीक करें तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इसके लिए आपको सिंपली सेटिंग्स ओपन करना है एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि गाइस आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन एंड रिंगटोन्स का यहाँ से साउंड ऐड है या नहीं, रिंगटोन सेटअप है या नहीं, नोटिफिकेशन टोन सेटअप है या नहीं। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा एंड यहाँ से आप वॉल्यूम को फुल इंक्रीज़ कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप जैसे ही सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद हो गई। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।